मैं सोने जा रही थी तभी मुझे हल्की हल्की सी भूख लगने लगी, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने लिए कुछ बना लिया जाए। मैं पत्ता गोभी के स्नैक्स बना ही रही थी तभी मुझे भाई और दादी की आवाज सुनाई दी। मुझे लगा पक्का मेरी बुराइयां चल रही होंगी, इसलिए मैं चुपके सुनने लगी। भाई दादी से कह रहा था दादी नींद नहीं आ रही है, टीवी देख लो। तो दादी बोली दिखवाऊं अभी टीवी, मुझसे बातें कर। तो थोड़ी देर सोचने के बाद भाई बोला दादी एक बात बताओ। दादी क्या हम हमेशा 6 ही रहेंगे? आप, मम्मी, पापा, दीदी, मैं और मेरी बिल्ली। तो दादी बोली नहीं नहीं, हम लोग एक डॉगी ले आएंगे तब हम 7 लोग हो जाएंगे। तो फिर भाई बोलता है दादी डॉगी तो बिल्ली को खा जाएगा, फिर से हम लोग 6 रह जाएंगे। फिर दादी बोलती है नहीं बेटा आपकी शादी हो जाएगी। फिर